चुके हैं यहाँ पे। अभी इसको जो है ना यहाँ बैक कवर जो उतार लेते हैं। ये देखिए हमने इसका बैक कवर उतार लिया है। यहाँ से इसका हटाइए, जो स्केलर वगैरह लगे हुए हैं, यहाँ पे इसकी पत्ती लगी हुई है, ये हमने हटा दिया। हटा लो, मेन लीड को हटाओ। पहले इसको सारे को डस्ट को साफ करते हैं, फिर दिखाते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे हमने दोस्तों क्लीन कर ली है। क्लीन करने के बाद दोस्तों एक बार इसे ऑन करेंगे और फॉल्ट को यहाँ पे समझेंगे, फॉल्ट है किस चीज में। अब देख सकते हैं यहाँ पे इसमें कॉम्बो मदरबोर्ड लगा हुआ है और यहाँ पे हमारा टीकॉन लगा हुआ है, जो कि मेन मदरबोर्ड से जो ग्राफिक